दोस्तों, ये लड़का अपनी होने वाली बीवी के लिए लहंगा देख रहा होता है कि तभी इसके हाथ से वो लहंगा फट जाता है। फिर जब ये लड़का उसकी रेट देखता है तो वो 10 लाख का होता है। तब ये लड़का अपने भाई को बुलाकर कहता है, भाई मुझसे ये लहंगा फट गया है। तब ये भाई कहता है, अरे बेवकूफ, तुमने 10 लाख का लहंगा फाड़ दिया, लेकिन तू चिंता मत कर, मैं कोई गेम करता हूँ। फिर ये लड़का जल्दी से फटा हुआ हिस्सा लहंगे में छिपा देते हैं। तभी इनको ऊपर कैमरा दिख जाता है तो ये दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। तब मैनेजर उन्हें रोक के कहता है, अरे भाई किधर जा रहे हो, मालिक अभी आने वाले हैं, वही आपको लहंगा बना के देंगे। फिर ये लड़का कहता है, आपके कैमरे बड़े अच्छे हैं, कितने के लगवाए थे? तब ये मैनेजर कहता है, अरे ये तो खराब हो गए हैं, ऐसे ही लटकाए हुए हैं। तब लड़के खुश हो जाते हैं। कुछ टाइम बाद मालिक दुकान पर आ जाता है। तब ये लड़का कहता है, भाई हमें कोई लहंगा नहीं लेना क्योंकि इसकी शादी कैंसिल हो गई है। और फिर वहाँ से जाने लगते हैं। तब ये मालिक इन्हें रोक के कहता है, भाई वो 10 लाख तो देते जाओ जो इसने वो लहंगा फाड़ा है। तो ये लड़का कहता है, अरे भाई ये क्या बकवास कर रहे हो, आपके पास क्या सबूत है? तब ये मालिक कहता है, हमारे कैमरे बंद हैं, लेकिन मेरे पास एक सबूत है, चलो आपको दिखाता हूँ। अब जो मालिक ने बताया उससे पहले खाटू श्याम जी का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। दरअसल दुकान वाले ने जिंदा लड़का पुतला बना के खड़ा किया।